सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ। मैं हाँ बलजीत कौर संधू एंड वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल कुक विद बलजीत। अज असी बनावांगे खांसी वास्ते बहुत ही इफेक्टिव होम रैमेडी। जिवें कि सारिਆਂ ਨੂੰ पता ही है कि करोना का जिहड़ा जोर है सैकेंड टाइम पूरे वर्ल्ड में आ गया है। सो लेकिन कई बारी बदलते मौसम के नाल भी सानू खांसी जुकाम हो सकता है। सो उस केस में ये रैमेडी तुहानू बहुत ही यूजफुल लगेगी। ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਖਾਂਸੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ और किसी ਦੇ ਟੋਕਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਖੁਦ ਹੀ ਡਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ कि कोई कोविड ਤਾਂ नहीं हो गया ਸਾਨੂੰ। परमात्मा करे ये करोना कभी किसी ਨੂੰ ना होवे और लेकिन सानू खुद ही अपना ध्यान रखना पवेगा। तो चलो शुरू करते हैं फिर इसनू बनाना। अज इस रैमेडी वास्ते मैं शहद लिया होया, अदरक, काली मिर्च, लौंग, हल्दी और सेंधा नमक और ये कालियां मिर्चां लिया हुई थोड़िया जिहियां। ये 17-18 कालियां मिर्चां होनियां और उस तो अद्धे आप लवांगे लौंग, क्योंकि लौंग जिहड़े बहुत ही गर्म होंदे आ। काली मिर्च भी साडी सेहत वास्ते बहुत ही वधिया हुंदी है, खास तौर पर कफ वास्ते। और लौंग तो वैसे भी गर्म होंदे ने और सर्दी जुकाम वास्ते बहुत ही वधिया हुंदे ने। और एक नैचुरल माउथ फ्रैशनर भी है लौंग। और इन्होंने आप हल्का जिहा रोस्ट कर लाँगे, बहुत ज़्यादा साड़ना नहीं है, इन्होंने सिर्फ हल्का जिहा रोस्ट करांगे। और आप ये पा के इनू अदरक कुटन वाले पा के इनू कुट लवांगे। ये रोस्टेड है, ये फटाफट ही इहदा पाउडर बन जाएगा। बहुत ज़्यादा भी बरीक पाउडर करने की लोड़ नहीं है, बस इन दरदरा ही आप पीसना है। हुण आप अदरक नूं कद्दूकश कर लांगे इस तरह एक प्लेट दे विच। अदरक भी जिहड़ा खांसी जुकाम वास्ते बहुत ही हैल्प करता है। और इस तरह एक कटोरी लैके ये उपर एक कॉटन का कोई भी हैंकी या कॉटन का कपड़ा बिछा के और इनू इहदे विच पा के आपां इहदा जिहड़ा रस आ वो कट लवांगे। सो ये साडा रस निकल गया है। 1-1.5 चमचा इन्नी अदरक विचों तुहाडा अदरक का रस निकल आवेगा। सो 1-1.5 चमचा निकल आया ये विचों रस। हुण आपां लवांगे एक कटोरी और जिहड़ा असीं पाउडर बनाया सी ये भी आधा चम्मच तो थोड़ा जिहा ज़्यादा बनिया है। 1 चम्मच पावांगे आपां हनी, अगर तुहाडे कोल देसी हनी है तो होर भी वधिया गल आ। ये खाण विच भी कोई तुहानूं ज़्यादा कड़वा नहीं लगेगा, बहुत ही टेस्ट इहदा वधिया आएगा शहद दे नाल। और जिहड़ा अदरक दा रस कढ़िया सी वो भी इच पा देवांगे आपां। और 1 पिंच पावांगे हल्दी। हल्दी भी एंटीबैक्टीरियल हुंदी है। और 1 पिंच पावांगे सेंधा नमक, ये भी साडे गले वास्ते बहुत ही वधिया हुंदा है। और बस ये साडी मेडिसिन बन गई है एक। और इन्हें मिक्स कर लांगे आपां। अगर तुसीं फ्रैश ही बना के इनू यूज़ करोगे ये ज़्यादा बेनीफिट तुहानूं करेगी खांसी विच। और ये दिन विच असीं 3 बारी लै सकते हैं, आधा चम्मच, और फटाफट ही खांसी जिहड़ी आ वो दूर हो जाएगी। इसनूं खाण तो बाद तुसीं उस वेले पानी नहीं पीना, क्योंकि थोड़ा देर गले च लगी रहेगी तो इसका असर थोड़ा ज़्यादा होगा। सो इस तरह असी खुद ही अपना थोड़ा बहुत ध्यान रख सकते हैं। ये चीज़ां सानू अपने किचन दे विच ही मिल जाणगियां। अगर ये अज दा वीडियो तुहानू अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल नू सबसक्राइब जरूर करियो और वीडियो नू लाइक और शेयर जरूर करियो। वीडियो नू शेयर जरूर करियो, हो सकता है ये वीडियो किसी वास्ते हैल्पफुल हो जाए।